بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي الخالق الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم صلوات كل سورة بنی اسرائیل کی پہلی آیت کے بعد سات آیتوں کی تلاوت کی گئی اور وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي اسرائیلَ ایک سلسلہ تھا کہ جہاں گفتگو نوح کی اولاد کے اس حصے سے متعلق تھی جن کو اسرائیل کی اولاد قرار دیا گیا اور اسی کے لیے گزشتہ جو آیتیں پڑھی گئیں اس میں وضاحت کی گئی ذریت من حملنا مع نوح یہ وہ لوگ تھے کہ جن کو ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں نجات دی تھی سات آیتیں مسلسل جس میں یہ وضاحت کی گئی تھی کہ بنی اسرائیل نے دو مرتبہ بغاوت کی اور دو مرتبہ ہم نے اس قوم کو تباہ کیا اور اس کے بعد آخری تنبیہ یہ تھی کہ اب ان سے کہہ دو ان اتم ادنا اگر پھر تم بغاوت کریں گے تو پھر ہم عذاب نازل کریں گے اس کے ساتھ ہی یہ کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم یہ قرآن ہدایت کرتا ہے اس راستے کی جو زیادہ مستقیم ہے جو زیادہ مستحکم ہے جو زیادہ باقوت ہے اقوم کل کی تقریر میں میں نے کچھ
بنی اسرائیل کے متعلق گفتگو کرتے ہوئے یہ عرض کیا تھا کہ پیغمبر اسلام علیہ الصلات والسلام نے یہودیوں کے افتراء اور ان کے بہتان کو دور کرنے کے لیے اور پوری عالم نصرانیت پر احسان رکھنے کے لیے سورہ مریم میں مریم کی عصمت کی گواہی دی اور عیسیٰ کو طاہر و طیب قرار دیا. مریم کے لیے لفظ مصطفیٰ استعمال ہوا. میں شکایتاً نہیں بلکہ حکایتاً کہہ رہا تھا کہ یہی نصرانی اب عالم اسلام کے دشمن ہیں اور یہودیوں کے ساتھی ہیں. اور گفتگو کا سلسلہ یہاں تک پہنچ گیا کہ اقبال نے یہ کہا تھا کہ شاید ہوں کلیسا کے یہودی متولی. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ یہ قوم نصرانی شاید اپنے چرچز اپنے گرجا یہودیوں کے حوالے کر دیں. آج اس سلسلے میں جو گفتگو کل ہو چکی مجھے چند باتیں اور افہام و تفہیم کے سلسلے میں عرض کرنی ہیں. پہلے ایک بات یاد رکھیے, گزشتہ جو 7 آیتیں گزری ہیں وہ بنی اسرائیل سے متعلق, مگر آپ کے علم و اطلاع کے لیے جب معصوم سے یہ پوچھا گیا کہ یبن رسول اللہ آیہ معراج کے بعد کی یہ 7 آیتیں کیا دلالت کرتی ہیں, تو معصوم فرماتے ہیں کہ اس کی تاویل ہے رجعت ائمہ میں. ظاہر ہے کہ ہم اس پہ بحث نہیں کر سکتے, حکم معصوم ہے, قول معصوم ہے, اس کی تاویل ہے رجعت ائمہ. اور وہاں خاص طور پر امیر المومنین اور حسین بن علی کا تذکرہ کیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ جو وجوہات بتلائی گئیں وہ سب نور الثقلین میں اس سورے کی تفسیر میں موجود ہیں. کہ معصوم نے فرمایا کہ اس کا تذکرہ اس لیے لازم تھا کہ معراج کے بعد جو حقیقت میں دور حکومت آل محمد ہے یہ اس کا اشارہ ہے, اس کی طرف گفتگو ہے, اس کا ذکر ہے. اور اس کے بعد یہ ارشاد ہے کہ یہ قرآن ہدایت کرتا ہے ایک ایسے راستے کی جو قوم. ایک اور بات یاد رکھنے کے قابل ہے, سورہ بنی اسرائیل کے لیے معصوم سے پوچھا گیا اس کا ثواب کیا ہے, بنی اسرائیل کی تلاوت کا ثواب کیا ہے. ارشاد فرمایا اگر شب جمعہ مستقل طور پر کوئی بنی اسرائیل کے سورے کو پڑھے تو دنیا سے نہ اٹھے گا جب تک کہ حضرت حجت کی زیارت نہ ہو. اس کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ سورہ کتنا محتم بشان ہے کہ آیت کا ظاہر کچھ اور ہے, تعویل کچھ اور ہے. اس پر گفتگو کرتے ہوئے حیرت سی حیرت ہوتی ہے اور انسان کو ایک استعجاب کی کیفیت سے دوچار ہونا پڑتا ہے کہ کیا گفتگو کی جائے. اس لیے ہمارا فریضہ صرف اتنا ہوتا ہے کہ آیت کو پڑھیں, ترجمہ کریں, بتلائیں کہ تاویل میں یہ گفتگو آئی ہے اور ثواب الاعمال میں یہ گفتگو آئی ہے, اور اس کے بعد ایک ایسی بحث کو چھیڑ دیں کہ جہاں ہم تاویل پر بھی قابو پا سکیں, تنزیل کو بھی سمجھ سکیں. اور وہ گفتگو اب شروع ہوتی ہے. وہ گفتگو یہ ہے کہ دیکھیے ڈاکٹر اقبال نے عجیب و غریب 3 شعر کہے ہیں اور مجھے کافی اس سے تأثر دینا ہے اپنے سننے والوں کو. اقبال کہتے ہیں حکمت مشرق و مغرب نے سکھایا ہے مجھے, یعنی ایسٹرن اور ویسٹرن فلسفی نے مجھے یہ بتلایا, حکمت مشرق و مغرب نے سکھایا ہے مجھے ایک نقطہ جو غلاموں کے لیے ہے اکسیر. ایک نقطہ جو غلاموں کے لیے اکسیر. دوسرا شعر ہے, دین ہو, فلسفہ ہو, فقر ہو, سلطانی ہو, ہوتے ہیں پختہ عقائد کی بنا پر تعمیر.
होते हैं पुख्ता अकायद की बिना पर तामीर, हर उस कौम का बेसोज अमल बेबुनियाद हो गया पुख्ता अकायद से तही जिसका जमीर। जिस कौम में पुख्ता अकायद न हो उस कौम में न हर्फ में सोज है और न अमल में वसअत है कि दूसरे को मुतासिर कर सके। इकबाल का तज्जिया ये है कि वो कौम जिंदा रहती है जो अपने अकायद को मजबूती से थामे रखे, हर कदम पर अपने अकीदे के लिए डायग्नोसिस, तनकीह, तफ्तीश, तलाश ये हर मौके पर मुनासिब नहीं है। अगर बात दिल में डाल दी गई है, बात दिल में डाल दी गई है कि ये अकीदा रहे तो फिर अब मौत आ जाए मगर अकीदे में कमजोरी ना हो। ये बहस यूं शुरू हुई और इसके साथ ही मैं आपको बतलाऊं कि अब वो साहिब इगदुल फरीद जिनका तस्करा कल हमने किया 328 हिजरी में जिनकी वफात है, इब्ने अब्द रब्बो या इब्ने हजम उंदलुसी जिनकी वफात 456 में है या इब्ने तीमिया जिनकी वफात 728 में है, अगर वो बहस सीन और शीन की करें तो, अगर वो बहस ये करें कि हम किसी फजीलत की हदीस को नहीं मानते, या इब्ने तीमिया ये कहे कि हम तो ये कहते हैं कि शिया अली के ईमान को ही साबित कर दें। इब्ने तीमिया ने कहा शिया अली के ईमान ही को साबित कर दें, इल्म को साबित करना तो और है। तो इन बातों को सुनकर या इन बातों को पढ़कर क्या आप ये समझते हैं कि कोई अली का दोस्त रखने वाला अपने अकीदे को मुतजलजल होता हुआ देख सकेगा? इब्ने तीमिया बड़ी हस्ती सही और उसका ये कहना भी हुज्जत सही अपने चाहने वालों के लिए कि कोई अली का ईमान साबित कर दे, मगर हम एराज करेंगे, हम उसके लिए अपना वक्त सर्फ नहीं करेंगे इसलिए कि हमको काम नहीं है इब्ने तीमिया से या इब्ने कसीर से या इब्ने हजम से या इब्ने अब्द रब्बो से। और एक अजीब बात यह है कि हम क्या गुफ्तगू को छेड़ें इन लोगों से जबकि इन्हीं के उलमा ने लिखा कि पैगंबर ने एक दिन अली को देख के कहा या अली कयामत के दिन हर एक को उसकी माँ के नाम से पुकारा जाएगा सिवा तू और तेरे दोस्तों के उनको अपने बाप के नाम से पुकारा जाएगा फकत इसलिए कि उनकी सेहत विलादत साबित है। फकत इसलिए कि उनकी तहारत विलादत साबित है इसलिए उनको जब आवाज दी जाएगी तो उनके बाप के नाम से पुकारा जाए। तो बहरहाल गुफ्तगू को हम फैलाना नहीं चाहते तो जिसको अपनी सेहत विलादत पर यकीन हो, अपनी तहारत विलादत पर जिनको यकीन हो वो क्यों किसी से उलझे? पुख्ता अकायद जाहिर है कि कौम की जिंदगी है, कौम की जान है, खुसूसन हम जब गुफ्तगू को वसअत देते हैं तो ज्यादा से ज्यादा आलम इस्लाम ही को खिताब करते हैं और ये कहते हैं कि देखो इंसान मझधार में जब आता है तो ऐसे मौके पर सवारी को नहीं बदलता,
इंसान जब तूफान में आता है तो ऐसे मौके पर तूफान से उलझते हुए वो अपना आप तज्जिया नहीं करता कि मेरी हकीकत क्या है, मेरा आगाज क्या है, मेरी इब्तिदा क्या। वो तो तूफान से बचना चाहता है, वो तो तूफान से बचना चाहता है। वो क्या कोशिश करेगा अपने मुतालिक जानने और पहचानने की। तो इंसान जब मुसीबतों में मुब्तला होता है तो उस इंसान के लिए ये लाजिम है कि वो ऐसे मौके पर पूरी कुव्वत के साथ अपने अकायद के इस्तेहकाम की फिक्र करे। अगर मिल्लत इस्लामिया के पास कुरान है और अगर ये वक्त इंतहाई तूफान खेज है तो खुदा की कसम क्या ये जरूरी नहीं है कि इस कुरान से तमस्सुक हो। इस कुरान से तमस्सुक हो और जब कुरान से तमस्सुक हो तो कुरान कह रहा है इन्नल्लज़ीन आमनु वामिलुस्सालिहात उलाएकहुम खैरुल बरिया। वो लोग जो ईमान लाए और अमल सालेह किया वो बेहतरीन खिलकत हैं। और वसी को नबी ने देख के कहा कि ये आयत तेरे और तेरे दोस्तों के लिए है। तो आपने देखा अकायद को अगर मुस्तहकम न किया जाए तो यकीनन इंतशार है, यकीन इंतशार। बनी इसराइल की गुफ्तगू फौरन मेराज के बाद इसीलिए हुई आतैना मूसल किताब कहकर के हमने कतमी मर्तबत पर अपनी वही को तमाम किया, हमने मूसा को भी किताब दी बनी इसराइल की हिदायत। बनी इसराइल इस्तेकाम पैदा न कर सके, अपने हकायक को न समझ सके, अपनी हकीकत को न जान सके और अपने दीन से वो मुनहरिफ हो गए, हमने उन पर अजाब नाजिल किया। तो आकर इसमें मुसलमानों के लिए कोई सबक है? मुसलमानों के लिए कोई सबक है? मुसलमानों के लिए सबक यह है कि अल्लाह को किसी कौम से, किसी मजहब से, किसी दीन से, किसी इंसान से कोई रिश्ता और नाता नहीं है। वो बनी इसराइल हो या मुसलमान, जो कानून कुदरत से टकराएगा वो तबाह कर दिया जाएगा, जो कानून कुदरत से टकराएगा वो तबाह कर दिया जाएगा। वो बनी इसराइल हो के मुसलमान, ये है तसलसल, ये है तसलसल कि तुम ये ना समझना कि तुम कलमा गो हो, मगर जबान पर कलमा रखते हुए अगर दिल कहीं और है, दिल कहीं और है, कम तकुलू अल्लाह अल्लाह वफी कल्बे का गैर अल्लाह, कब तक जबान से अल्लाह अल्लाह कहते रहेगा, तेरे दिल में तो गैर खुदा समाया हुआ है। तो ऐसे मौके पर मुसलमान की हिफाजत नामूस की जिम्मेदारी और उसकी पासदारी यकीनन कुरान के लिए या कुरान के लाने वालों के लिए या कुरान के वरसा के लिए ज़रूरी नहीं है जब मुसलमान अपने हाथों से तबाही की तरफ जाए। मुसलसल कहा जा रहा है इस कौम से, यानी अजीब बात यह कि आज का इख्तदार, आज की हुकूमत वो भी यही तकादा कर रही है कि देखो इस वक्त अपने आप को इस्लाम से अलग ना रखो, सियासत की बुनियाद रखते हो इस्लाम पर रखो, फलसफे की बुनियाद रखते हो इस्लाम पर रखो, हुकूमत का नाम रखते हो इस्लाम के साथ, उसको इजाफत के साथ रखो। यहां तक गुफ्तगू फैल गई कि कुरान ही की बिना पर हम दस्तूर की तैयारी चाहते हैं। क्यों क्यों? क्या ये अहकाम के नाफिज करने वालों को यह ख्याल नहीं है कि सारी दुनिया तो अपने अपने लिए नए नए दसातीर बना रही है और वो अपने आप को कोई पाबंद नहीं रखती बाइबिल का या किसी और किताब का, आसमानी सहीफे का, यह मुसलमानों पर क्यों लाजिम है? नहीं, अकलमंदों ने यह सोचा कि इस तूफान खेज वक्त में अगर कुरान को भी इससे हटा लिया जाए और अगर इसको इस्लाम से दूर कर दिया जाए और ये नए नए इज़म्स का शिकार हो जाए, और कभी ये सोचे कि हम उस इज़म में जाएंगे, कभी ये सोचे कि इस इज़म में जाएंगे, तो अब तजर्बे का वक्त नहीं है।
अब तजर्बे का वक्त नहीं है, अब वक्त यह है कि जो कुछ आपको मयसर है उसी पर इतनी मजबूती से कार बंद हो जाएं कि दुनिया ये जान ले कि अब ये अपने मकाम से हिलने वाले नहीं है, ये अटल है, ये मोहकम है। बस यही है पुख्ता अकायद के मुताल्लिक गुफ्तगू के इंसान अगर आलम इस्लाम में है तो उसके अकायद पुख्ता, और अगर आलम ईमान में है तो उसके अकायद पुख्ता। और हमारी हद तक, जैसे कि कल गुफ्तगू हो रही थी, हम एक मरतबा फिर वाजह कर देना चाहते हैं कि हम कहीं रहें, रूए जमीन पर कहीं रहें, किसी मकाम पर, अकायद की पुख्तगी का यह आलम है कि हमको चंद ऐसे नुस्खे बतलाए गए हैं, चंद ऐसी दुआएं बतलाई गई हैं, चंद ऐसे विर्द बतलाए गए हैं, चंद ऐसी जियारतें बतलाई गई हैं कि जिनको पढ़ने के बाद बे इख्तियार शरह सदर की कैफियत होती है, और एक मरतबा हम ये पुकार के कहते इन्ना सलावातना अलैकुम व मा कसना बिही मिन विलायतकुम तीबन लखल्कना व तहारतन लअनफुसना व कफारतन लज़ुनूबना। ऐ आले मोहम्मद, जब हम तुम पर दुरूद भेजते हैं तो हमारी खिलकत पाक होती है, हमारे नफ्सों का तस्किया होता है, हमारे गुनाह धुल जाते हैं। सियारत जामिया है, इन्ना सलावातना अलैकुम वमा कसना बिही मिन विलायतकुम, और जो कुछ हमको तुम्हारी मोहब्बत से खुसूसियत हासिल है उसकी बिना पर, उसकी बिना पर हमको यकीन है, यकीन है कि तीबन लखल्कना तहारतन लअनफुसना तस्कियतन लना, नफ्सों की तहारत है, विलादत की पाकी है, इंसान का तस्किया है, गुनाहों का कफारा है, और क्या चाहिए, और क्या चाहिए, जिसकी मोहब्बत में इतनी ताकत हो, जिसकी मोहब्बत में इतनी ताकत हो, जिसके तमस्सुक में इतनी कुव्वत हो, खुद उस जात गिरामी पर क्या गुफ्तगू की जाए, तो उस जात गिरामी का क्या हाल होगा। मगर मगर यह हकीकत, मगर यह हकीकत के उस जात ग्रामीण ने सिर्फ यही नहीं किया कि मेरे लिए इतने फजाइल हैं, मेरे ये मकामात इल्मी हैं, मुझे इतनी कुर्बत तामा रसूल से हासिल है, इसलिए मैं कोई अपनी राह अलग कर लूं, मैं अपने लिए रास्ता नया निकालूं, नहीं नहीं, जिंदगी भर वही किया जो सआदत उमूमी के लिए मुनासिब हो, जो सबकी सआदत के लिए हो, आलम इस्लाम की सआदत के लिए हो। कभी ये नहीं कहा कि जाएं तुम जहां चाहें चले जाएं, हमारा तबका अलग है, हमारा फिरका अलग है। अबू सुफियान ने कहा बेहतरीन वक्त है लड़ने का, मैं साथ हूं। कहा अबू सुफियान जाओ जाओ, हट जाओ यहां से, नफरत की बातें ना फैलाओ, शुकु अम्बादल फितन बेसुफोनी नजात, फितने की मौजों को नजात के सफीनों से टकरा दो, वज़ऊती जानल मुफाकरा, और फक्र व मबाहात के ताज उतार के फेंक दो। तुम हमको क्या मदद देना चाहते हो, बात सिर्फ इतनी है, बात इतनी है कि अभी तुमने हमको पहचाना नहीं, बलिंदमश तो अला मकनून इल्मिन लो तो बेही लस्तरब तुम इस्तराबल अर्शिया फित्तुवील बाईदा। मेरे इन दो पहलुओं में वो इल्म का दरिया जोश मार रहा है कि अगर मैं उसमें से जरा सी बात तुमको बतला दूं तो तुम इस तरह कांपने लगोगे जैसे अमीर कुएं में पानी भर लेने के बाद डोल की रस्सी कांपती है। तो मतलब ये है कि तुम क्यों चाहते हो मुदाखलत, तुम क्यों मेरी मदद चाहते हो। यानी रसूल का इंतकाल हुआ, अबू सुफियान ने कहा कि देखिए गैरों के पास चली गई हुकूमत, हम आपकी मदद करते हैं। आपने कहा जाओ जाओ, अली हमरे हक में बातिल की मदद नहीं लेता, जाओ तुम्हारी जरूरत नहीं है। तो आपने देखा कि अगर उसी वक्त अबू सुफियान की मदद कबूल कर लेते
بنی ہاشم تو تھے قریش کو ساتھ لے لیتے, تلوار کھینچ جاتی, ہنگامہ آرائی ہوتی. آج اسلام کا نقشہ کیا ہوتا؟ آج اسلام کا نقشہ کیا ہوتا؟ پھر ابن حزم کہاں ہوتے, ابن تیمیہ کہاں ہوتے, ابن عبد ربہ کہاں ہوتے, ابن کثیر کہاں ہوتے؟ علی نے کوشش یہ کی کہ بہر صورت و بہر حال اسلام اس منزل پر آئے کہ جہاں سے اسلام اپنی مدافعت کے قابل ہو جائے, اپنی حفاظت کے قابل ہو جائے. یہودی آئے, یہی بنی اسرائیل, یہودی آئے اور ایک مرتبہ کہا, یا علی دفن تم نبی یکم واختلاف تم فی, تم نے اپنے نبی کو دفن کیا اور پھر اسی کی ذات میں تم نے اختلاف کیا, تم نے اپنے نبی کو دفن کیا اور تم سب لڑ پڑے. ارشاد فرمایا ایسا نہیں ہے, مختلفنا فی, ہم نے نبی کی ذات میں اختلاف نہیں کیا, بل اختلفنا عنہ, اس کی نسبت و اضافت و تعلق سے اختلاف کیا. یہ فی اور عنہ کا فرق سمجھیے, مختلفنا فی بل اختلفنا عنہ, ہم نے اس کی نسبت سے اختلاف کیا, اس کے تعلق سے اختلاف کیا کہ اب اقتدار کہاں جائے. مگر تم شرم کرو, تم ارشاد فرماتے ہیں, ما جفت ارجلکم عن البحر, تم دریائے نیل سے نکل کے تمہارے تلوے بھی ابھی سوکھے نہیں تھے کہ تم نے موسیٰ کو دیکھ کے کہا اجعل لنا الہن کما لہم آلہا, یہ لوگ کیسے کیسے بت بنائے بیٹھے ہیں, موسیٰ ہمارے لیے بھی ایک ایسا خدا بنا ڈالو. تمہارے ابھی پاؤں سوکھے نہیں تھے, تمہارے تلوے ابھی خشک نہیں ہوئے تھے کہ تم نے خدا سے شرک کیا. تم ہم کو سکھانے کے لیے آتے ہو؟ دیکھا آپ نے, حفاظت یوں کی جاتی ہے. اور یہ سارے ہمارے ائمہ کا دستور رہا کہ جب وقت آیا ہے عالم اسلام کی حفاظت کی ہے, سید الساجدین کی اسیری دربدری, اس کے باوجود جب شام کی فوجیں قسطنطنیہ کی فتح کے لیے گئی ہیں, سید السجاد نے دعا پڑھی ہے, دعائے صغور صحیفہ سجادیہ میں موجود ہے کہ خداوندہ لشکر اسلام کی فتح ہو, لشکر اسلام کی فتح ہو, لشکر وہی جس نے یہ سب کچھ کیا, سب کچھ کیا. مگر جب اسلام کا نام آیا تو یہی سینہ سپر ہوئے, یہی سینہ سپر ہوئے. اور جب اسلام کو تھوڑا سا امن ملا تو انہی مسلمانوں نے انہی کو برا کہا. آپ سمجھ لیں, تو اس طرح سے عقائد کی تعمیر نہیں ہوتی ہے. عقائد کی تعمیر تو اس طرح سے ہوتی ہے کہ اگر انسان کے دلوں میں, دماغوں میں ایک بات یہ رہے انسانوں کے کہ ہم واقعی اللہ کے بندے ہیں اور بندگی کی راہوں میں بغیر اس کی ہدایت کے آگے نہیں بڑھ سکتے, تو قرآن کہتا ہے کہ قرآن ہدایت کے لیے کافی ہے, قرآن ہدایت کے لیے کافی ہے. مگر اس طرح سے کافی ہے, ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, یہ اقوام پہ دیکھیے, الف قاف واو میم, قرآن ایک ایسے راستے کی ہدایت کرتا ہے جو اس سے زیادہ مستحکم ہے. معصوم سے پوچھا گیا, ابن رسول اللہ یہدی للتی ہی اقوام کے کیا معنی؟ ارشاد فرمایا, ان القرآن یہدی الی الامام. قرآن امام کی طرف ہدایت کرتا ہے, قرآن امام کی طرف ہدایت کرتا ہے. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے وارث کیا کتاب کا ان کو جن کو ہم نے مصطفیٰ بنایا. تو وارث کتاب کو چھوڑ کر کتاب, عالم کتاب کو چھوڑ کر کتاب نہیں, جو تاویل کتاب سے واقف ہے اور راسخون فی العلم کی منزل پر, اس کو چھوڑ کر کتاب آپ سمجھیں گے کیا؟ آپ یہی سمجھیں گے کہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت کے معراج کے بعد بے اختیار بنی اسرائیل کا ذکر آیا کیسے؟ آپ تو یہی کہیں گے کہ تسلسل کیا ہے. اور معصوم کہتے ہیں تسلسل یہ ہے کہ معراج کے بعد یہ بتلایا گیا, یہ بتلایا گیا کہ اس معراج کا کمال وہ ہے
कि जहाँ इनकी हुकूमत ज़ाहरी भी कायम हो और रजअत के मकाम पर ये और ये और ये आइम्मा में से आए। और इस तरह आपने तफसील दी, उस तफसील का वक्त नहीं है। बतलाना चाहता हूँ कि बग़ैर रासिखून फिल इल्म कुरान के लिए और हमारे ताल्लुक से कुरान को समझने में बड़ी दुश्वारियाँ हैं, बड़ी। और पहला तसव्वुर जो आता है कुरान के मुताल्लिक वो यही आता है कि बेरबती अफकार, बेरबती अफकार के भाई फिक्र में रब्त कैसे। तो आखिर बात यह है कि हर एक इल्म अपनी रमजियत पर जाकर, अपनी रमजियत पर जाकर हर इल्म दिलो दिमाग की जाहिरी सतह से बहुत बुलंद हो जाता है। रमजियत को पहले समझ लीजिए, रमजियत सिंबलिज्म। और सिंबलिज्म के माना क्या है? सिंबलिज्म के माना यह है के माजी के तवील तजरबात को कम से कम लफ्जों में बयान करने की कोशिश। रमजिया, माजी के तवील तजरबात को कम से कम लफ्जों में बयान करने की कोशिश। क्या हुआ माजी में नहीं मालूम। का माजी में क्या था नहीं मालूम। हा मीम ऐन सीन काफ अलिफ लाम मीम स्वाद अलिफ लाम रा हा मीम या सीन ता हा नून स्वाद काफ, इतने ही रमजे आगाज में। और जहां इब्तिदा ही फिक्र से बुलंद हो जाए वहां बात की आयत समझ में कैसे आए। इसलिए जब तक के कोई अक़वम न हो, जब तक के कोई अक़वम न हो तो कुरान कैसे समझ में आएगा। इन हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती अक़वम, कुरान हिदायत करता है उस राह की जो बहुत ज्यादा हो अक्वम है, मुस्तहकम है, ज्यादा कुव्वत वाली राह है। तो आपने देखा कि हमारी दुनियावी जिंदगी के लिए भी, उकरवी जिंदगी के लिए भी ये लाजिमी है। यह पूरे आलम इस्लाम के लिए गुफ्तगू है, और अगर आलम इस्लाम तस्लीम ना करे तो ये हमारे लिए तो मुसल्लम है। मेरे शराइते फिक्र को आप देख रहे हैं, पूरे आलम इस्लाम के लिए गुफ्तगू है। आलम इस्लाम यह तय करे कि ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहे हैं तो कहते रहेंगे, उसका इतलाक होगा, उसको अप्लाई करेंगे, उसको मुंतबिक करने की कोशिश करेंगे, उसको अपने आप पे तारी करेंगे। यानी सिवा उसके फिर ना किसी को चाहेंगे, ना किसी को दोस्त रखेंगे, ना किसी की बात सुनेंगे, ना किसी को मानेंगे। वो एक है फकत खालिक के एतबार से नहीं, वो एक है इस एतबार से भी कि बस उसी की मर्जी पर हमको चलना है, उसके अलावा कोई मर्जी नहीं, उसके अलावा किसी का इरादा नहीं। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का एप्लीकेशन चाहिए। ला इलाहा इल्लल्लाह का एप्लीकेशन कायनात में अदल है। अगर अदल नहीं है ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है। वैसे ही मोहम्मद रसूलुल्लाह जबान से निकलता है एप्लीकेशन, इसका इसका इंतबाक सिलसिला हिदायत है, सिलसिला हिदायत है कि यह सिलसिला हिदायत को आगे जाना है, महशर तक जाना है। तो कलमा पढ़ने वाले अगर एप्लीकेशन के बगैर कलमे को पढ़े तो अकायद मुस्तहकम कैसे होंगे। जबान पर तो कलमा रहेगा, जबान पर तो कलमा रहेगा, दिल की में तो और तमन्नाएं होंगी, दिल में तो और तमन्नाएं होंगी। और फिर आज की हवा व हवस की दुनिया क़यामत के मनाज़िर पेश कर रही है। इसी दुनिया के लिए मेरे मौला आका हल्लाल मुश्किलात कहते थे कि अक्सर व मसार इल उकूल, क्या जुमला है देखिए, अक्सर व मसार इल उकूल तहता बुरूक इल मतामे बेरे वाक़ाफ। बुरूक, बुरूक बर्क की जमा है, बर्क के माने बिजली, मतामे तमा की जमा है हिर्स। अक्सर व मसार इल उकूल तहता बुरूक इल मतामे, अकल के अक्सर खिरमन हिर्स की बिजलियों में है।
ये अली ही का इरशाद है। अकल के खिरमन अक्सर बिजली की जद पर हैं और हिस की बिजलियां चमक रही हैं, हवस की बिजलियां चमक रही हैं, हवा की बिजलियां चमक रही हैं, ख्वाहिशात नफ्स की बिजलियां चमक रही हैं। इसमें अकल को संभालने की सूरत क्या है? हवा वो हवस को हटाओ, हवा वो हवस को हटाओ, अकल को किसी का पाबंद कर दो। आज गुफ्तगु कुछ इसी नहज से रहेगी, मगर हम आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं, इसलिए कि बड़ी अहम आयतें आ रही हैं जहां हिकमत ही हिकमत है इस सूरे में। काश आपको फुर्सत इतनी मिलती कि जहां तक मैं जा रहा हूं आप कुरान मजीद की तिलावत भी करते जाते। अक्सर व मसार अलूकुल तहता बुरूक इल्मता में अकुल के अक्सर खिरमन हिर्स की बिजलियों की जद में है। तो ऐसे मौके पर क्या करना है? अकल को बांध रखना है। अकल के खुद लगत में माना है बांधना, ऐन काफ लाम, अकल बांधना। अकल है इकाल से, इकाल के जैसे ऊंट के पांव बांधे जाएं, जैसे घोड़े के पांव बांध के रखे जाएं, इकाल। अमीर मोमिनीन की दुआए सबा, ये तीन चार जुमले दुआए सबा के, अतरुद जमानन वला वरदा इलाहिया ज़का शारिबा, परवरदिगार क्या तू उस प्यासे को वापस कर देगा जो तेरे चश्महाए मारिफत पर पानी की भीख मांगने के लिए आया हुआ है। अतरुद्दु ज़मानन वरदा इलाहिया ज़का शारिबा अतुकय्यिब मुस्तशिरन क़सदा इला जनाबिका साइया, क्या उस रास्ता ढूंढने वाले को तू नाउमैद करेगा जो तेरी बारगाह में तेरे दरवाजे पर रास्ते को ढूंढने के लिए आया है। अतुकय्यिब मुस्तशिरन क़सदा इला जनाबिका साइया अतरुद्दु ज़मानन वरदा इला हियाज़िका शारिबा, और उसके बाद कहा इलाही हाज़िही अजिम्मत और नफसी, परवरदिगार अजिम्मा जिमाम की जमा है लगाम, हाज़े ही अजिम्मत और नफसी अकल तो हावे इकाल मशीयत, मैंने अपने नफ्स को तेरी मशीयत से कस के बांध दिया है। अजिम्मत व नफसी अकल तो हाब इकाल मशीयत, मैंने तेरी मशीयत की रस्सी से अपने नफ्स को कस के बांध दिया है, अब जिधर चाहे ले चल, जिस तरफ चाहे ले चल, मालिक तेरी मशीयत से बाहर नहीं हूं। मेरी कोई जाती अपनी ख्वाहिश नहीं है, तेरी मशीयत है। तो जमाने का इमाम, कुल का मुख्तदा, मंजिलत हारून पर रहने वाला नफ्स रसूल, वो कह रहा है कि मैंने अपने नफ्स को तेरी मशीयत की रस्सी से कस के बांध दिया है। दुआए सबा दुनिया पढ़ती है, दुनिया पढ़ती है, मगर कभी दुनिया ने यह सोचा कि अली ने अपनी तन्हाई में और रातों की तन्हाई में जब यह दुआ की है तो क्या यह मुमकिन है कि जबान पर कुछ होगा, दिल में कुछ और होगा? बांध दिया है तो बांध दिया है, मशीयत के ताबे हो गए हैं तो हो गए, अब वो किसी और के इरादे पे नहीं चलते, अब उनको कोई रहे हक से हटा नहीं सकता। तो ऐसे मौके पर किसी ने कहा कि याली सी बात है, कई बगल अब्तल अखरान, क्या बात है याले कि आप ये पहलवानों पे काबू कैसा पाते हैं? कैफा गलब तल अकरान अलिफ काफरे अलिफ नू, क्या आप ये बड़े बड़े पहलवानों पर बेख्तियार काबू कैसे पा लेते? ऐसा फरमाया मा लकी तू अहदन इल्ला आननी अला नफसे, मेरे सामने कोई भी पहलवान नहीं आता जिसका सरासर वजूद अपने जबान इस्तेदाद से पुकार के न कहे अली मुझे कत्ल कर दे।
رَأَيْتُ أَحَدًا إِلَّا آنَنِي मैंने किसी से मुलाकात नहीं की मगर ये कि उसने मेरी मदद की कि मेरे नफ्स को कत्ल कर दे। उसकी जबान इस्तेदाद पुकार रही थी, जबान इस्तेदाद पुकार रही थी सिफीन की लड़ाई में और फिर लैलतुल हरीर की लड़ाई, कयामत की राह, जिरह भी उतार दी। अब कुर्ते से लड़ रहे हैं मालिक अस्तर बार बार साथ साथ के मौला क्या किया, जिरा उतार दी, हर तरफ से तलवारें चल रही हैं, जाते हैं मालिक, मालिक बेहतरीन मुहाफिज तो खुद मौत है, बेहतरीन मुहाफिज तो खुद मौत है। मालिक आज अली को क्या परवाह है, मौत अली पे वाके हो जाए या अली मौत पे वाके हो जाए। इन अकौ अलल मौत औ यकौ अलैया, अब मैं मौत पे वाके हो जाऊं या मौत मुझ पे वाके हो जाए, मुझे क्या फिक्र है, मैं रहे हक में आगे बढ़ रहा हूं, मैं रहे हक में आगे बढ़ रहा हूं। तो अजीब बात ये देखिए कि जब उसके होके गए तो एक मामूली सी बात थी कि कोई तीर आता जंग के मैदान में, जमल में या सिफीन में, और अली का काम तमाम कर देता। कोई तलवार चलती लैलतुल हरीर में और रात का वक्त था, पता न चलता किसने कत्ल किया, तारीख बदल जाती। मैं कुछ कह रहा हूं, तारीख बदल जाती। आज ये अहमियत नहीं रहती, आज रमजान का ये मकाम नहीं रहता। आप समझे, कोई जंग ऐसी होती कि कोई आदमी आता, जिस तरह से नमाज में हमला किया, जंग के दौरान कोई हमला हो जाता, अली कत्ल कर दिए जाते, पता नहीं चलता, लिखने वाला यही लिखता, सिफीन की लड़ाई थी, अली कत्ल कर दिए गए, अहमियत क्या होती। मगर नहीं, जिसकी मशीयत से कस के अपने नफ्स को बांधा था उसने ऐसी मुहाफिजत की कह ली, अब जान भी दोगे तो मेरे ही सजदे में। तो समझ के जीना है, समझ के मरना है, जानते हुए जीना है, जानते हुए मरना है, इल्म के साथ जिंदगी है, इल्म के साथ मौत। आप 18 19 20 की शबों में सुनेंगे, इल्म के साथ जिंदगी है, इल्म के साथ मौत, और यही इल्म के साथ मौत है कि जहां जब वो मर गए तो फिर उनकी लहत पर इल्म ही इल्म है। वहां इल्म है, वहां साज नहीं, वहां आहंग नहीं, वहां नगमा नहीं, वहां वजदो रक्सो कैफ नहीं, बाबे मदीना इल्म की कब्र पर वो दर्सगाह के जहां मुसलसल कुरान की हिफाजत का इंतजाम होता रहे। तो इस तरह से आपके लिए मैंने दावत फिक्र दी। अली कह रहे हैं कि मैंने अपने नफ्स को तेरी मशीयत से कस के बांध दिया, वही करूंगा जो तेरी मर्जी, वही करूंगा जो तेरी मर्जी, मैंने अपने नफ्स को तेरी मशीयत से बांध दिया। तो देखिए कितना यकीन है, कितना इत्मीनान, कितना इत्मीनान है अली के नाम लेने वालों। किसी मकतब फिका से हो, तुम्हारा ताल्लुक किसी मकतब फिका से सही, अगर वाकई अली के दोस्त हो, और जाहिर है कि हर मुसलमान को अली का दोस्त होना चाहिए, हर मुसलमान को अली का दोस्त होना चाहिए, इसलिए कि यही एक नाम है। कितना इत्मीनान, कितना इत्मीनान है अली के नाम लेने वालों। किसी मकतब फिका से हो, तुम्हारा ताल्लुक किसी मकतब फिका से सही, अगर वाकई अली के दोस्त हो,
और जाहिर है कि हर मुसलमान को अली का दोस्त होना चाहिए, हर मुसलमान को अली का दोस्त होना चाहिए, इसलिए कि यही एक नाम है, यही एक नाम है कि जिसमें इंसान की तन्हाई में सुकून है, उसकी अंजुमन में ताकत है, उसकी खिलवत में दावत ताकुल है, उसके जलवत में एक मर्तबा वो इत्मीनान की कैफियत है कि मेरा कोई सहारा है। सुलहों में अली, सुलहों में अली 24 बरस की खामोशी हुज्जत है, जंग में अली मरहब के मुकाबल में, अमर इब्न अब दाऊद के मुकाबल में हुनैन की मंजिल पर अली हुज्जत है, अली हुज्जत। गुफ्तगू यहां तक पहुंची तो फिर सुनो कि ये यही कह सकता है, कोई और नहीं कह सकता। इरशाद फरमाया, क्या जिहाद करते हो तुम मुसलसल हाथों से, जिहाद करते हो अपने हाथों से बेईदी को? नहीं नहीं, ये जिहाद मुकम्मल नहीं है जब तक कि जिहाद में जबान भी साथ साथ हक का ऐलान न करे, और कहा जबान का जिहाद भी गलत है जब तक कि दिल में यकीन न हो कि हक पर कौन है बातिल पर कौन है। फरमाया अल जिहाद बेईदीकुम व अलसिनतकुम व कुलूबकुम, दिल में ईमान नहीं है लड़ रहे, दिल में ईमान नहीं है लड़ रहे, दिल में ईमान हो तो जबान भी साथ दे, जो मारूफ है उसको मारूफ कहे, जो मुनकर है उसको मुनकर कहे, मजबूरी की जंग ना हो, मजबूरी की जंग ना हो। और यही वजह है कि जब यकीन अपने दर्जे कमाल पे पहुंचता है तो वहां फौज की जरूरत नहीं होती, अकेला लड़ता है अकेला। दिल में अगर यकीन हो तो फौज की जरूरत नहीं है, और अली से बढ़ के किसी को यकीन नहीं है। लव कुशब अल गिताउ लमज़्ज़त को यकीना, अगर हिजाब हाय आसमानी मेरे सामने से हटा दिए जाएं तो जिस मकाम पर मेरा यकीन है वहां से आगे नहीं बढ़ेगा। इस यकीन के साथ अली मैदान जंग में आए तो फौज की जरूरत नहीं है। रसूल ये नहीं कहते कि अब कल पूरी फौज को भेजूंगा, ये नहीं कहते कि कल पूरी फौज को भेजूंगा, कहते हैं कल एक मर्द को भेजूंगा, एक को। हमारे भाइयों से, हमारे लश्करियों से, हमारे फौजियों से हमको यही कहना है कि अगर खुदा तुमको दौलत यकीन दे तो ये न देखो कि कितनी फौज तुम्हारे साथ लड़ रही है। अगर दौलत यकीन है, दिल में अकीदा मोहकम है और पुख्ता अकीदा है तो एक सिपाही पूरी फौज का काम करता है, पूरी फौज का काम करता है, और यकीन के आलम में उसका आगे बढ़ जाना दुनिया को हैरत में डाल देता, दुनिया को हैरत में डाल देता। यही वजह है कि हजारों मुसलमान हुए, हजारों मुसलमान हुए, और फिर गुफ्तगू इस मंजिल पर आई तो फिर एक और बात कि ऐसे ऐसे मुसलमान कल आए और उसकी अल्लाह के रसूल हम मुसलमान हो रहे हैं, आपने कब आओ, इसलिए कि मकाम नबुव्वत मकाम रहमत है, मकाम रहमत वाज़े हिजाब है, यानी पर्दे डालते चलो, पर्दे डालते चलो, मकाम नबुव्वत वाज़े हिजाब है, मकाम विलायत रफ़े हिजाब, यहाँ विलायत पर्दा उलट देती है, नबुव्वत पर्दे डालती है। आओ आओ इधर नजदीक, यहाँ
एक दिन मशहूर मुनाफिक जिसके लिए तमाम उलमा ने कहा सूरह मुनाफिकून आया, अब्दुल्लाह इब्ने उबई, मशहूर मुनाफिक यानी जिसके लिए किसी आलम इस्लाम में कहीं कोई दो अमर नहीं पाए जाते, मशहूर मुनाफिक। उसने सामने कुछ कहा और जाते ही पीछे साजिश की और फिर आ गए। तो तारीख गवाह है और तारीख में भी सबसे अहम किताब मुसलमानों की सही बुखारी शरीफ गवाह है। मोहम्मद इब्न इस्माइल बुखारी कहते हैं हज़रत उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु को गुस्सा आया और कहा अल्लाह के रसूल इसको कत्ल कर डालूं क्या? आपने कहा नहीं, बिल्कुल नहीं, दाहू उसको छोड़ दो, दाहू छोड़ दो, ला यतहद्दस अन्ना मुहम्मदन यक्तुल असहाबहु, कहीं बाद मौरिख ने यह ना कह दे कि रसूल अपने सहाबियों को कत्ल करते थे। सही बुखारी शरीफ मोहम्मद इब्न इस्माइल बुखारी का उमर दाहू उसको छोड़ो, उसको छोड़ो, ला यतहद्दस इन्ना मुहम्मदन यक्तुल असहाबहु, अल्लाह के रसूल अब ये भी सहाबियत में है। आपने देखा अब्दुल्लाह इब्न उबाई को भी जगह है, इतनी रहमत आम है, उसके कत्ल से रोक रहे हैं कि कत्ल न करो, कत्ल न करो, कत्ल हो जाना उसका कौन सी बात थी, मगर नहीं, आप कहते हैं तारीख यही लिखेगी, तारीख यही लिखेगी कि साथ बैठने वालों को कत्ल करते थे, और उसमें तो लिखा हुआ है असहाबहु इन्ना मुहम्मदन यक्तुलु असहाबहु, अपने असहाब को कत्ल करते। तो आपने देखा कि जहां दायरे रहमत में ये वसात हो के आओ, सब आओ, तुम भी आओ, तुम भी आओ, तुम भी बैठो मेरे पास, मगर मगर जब सब के सब जमा हुए तो हमसे ये तो कहा जा सकता है, ये तो कहा जा सकता है, इब्ने असीर ने कहा, इब्ने तीमिया ने कहा कि अली का पहला इस्लाम लाना साबित ही नहीं है, अगर कहीं है भी तो 7 बरस के बच्चे का इस्लाम क्या है, जाहिर हम इस पर गुफ्तगू नहीं करते। उन्होंने कहा जैद भी मुसलमान हो गए, कतीजा भी मुसलमान हो गई, कोई और भी मुसलमान हो गए, और अली में और उनमें तो 2-4 घंटों का फसल था, ये 2-4 घंटों का कैसे पता चला इब्ने तीमिया को, हमको तो खबर नहीं, बहरहाल ये कि हम इसे बहस ही नहीं कर, मगर ये जरूर कहते हैं कि सब मुसलमान हो गए थे ना, हो गए, हजारों हो गए, मक्के में हो गए, मदीने में हो गए, और ऐसे के मदीने में नमाज जुमा वाजिब हुई, जब नमाज जुमा वाजिब हुई तो ऐसे मौके पर यमन से तिजारत का काफिला आया और उसने बाजे बजाए काफिले वालों ने, और एक मतबा वही आती चली, वही आती चली कि जब तिजारत का काफिला आता है, जब बाजे बजते हैं तो ऐ रसूल, ऐ रसूल तरकू का कायमा, तुझे अकेला छोड़ के सब भाग जाते हैं। सूरह तरकू का कायमा, तुझे अकेला छोड़ देते हैं। तो जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी से पूछा गया, हजरत आप तो थे ना? कहा मैं था, और मुझे मिला के 12 रह गए थे। जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी की गिनती है, और आप जिस किताब को उठा के देखिए, अब्दुल कादिर मुहद्दिस दहलवी का हाशिया देखिए, अशरफ अली थानवी का हाशिया देखिए, कुल 12 रह गए। तो ये जंग नहीं है खैबर की, ये खंदक की लड़ाई नहीं है, ये हुनैन की जंग नहीं है, ये नमाज है जुमे की, ये नमाज है जुमे की, तिजारत का काफिला आया बाजे बजे, और एक मरतबा सब चले, मस्जिद खाली नियत रसूल बांध चुके हैं,
तो आपने देखा हुजूरी या माबूद से जो भागे, वहां जंग की गुफ्तगू क्या? हुजूरी या माबूद से जो भागे। जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी कहते हैं बारह रह गए। तो अब जाहिर है कि अब नामों को लिखने के लिए, देखने के लिए कि जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी के साथ सलमान होंगे या नहीं होंगे, अबू ज़र होंगे या नहीं होंगे, मिक़दाद होंगे या नहीं होंगे, अम्मार होंगे या नहीं होंगे, अली होंगे या नहीं होंगे। तो अब नामों की गिनती कितनी बढ़ जाती है। फिर उसके बाद और अब कितनी गुंजाइश रह जाती है बारह में कि अशरा मुबशरा को लाए। फिर तादाद कहाँ रहती है? अच्छा, और एक बात देखिए, एक अजीब बात है, अब्दुल्ला इब्ने जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी को नाज है कि रसूल ने नमाज पढ़ी बजे बजे और मैं था। अगर वाकया ये है कि तारीख इस्लाम में कोई इतनी मुकावेमत कर जाता है नमाज जुमा में, तो बाद में वो भी नाज करता है कि नमाज में तो मैं खड़ा था। नमाज में मैं खड़ा था। नमाज में खड़ा होना बड़ी कुव्वत है, बड़ी ताकत है, बड़े अकीदे के इस्तेहकाम की जरूरत है। हुजूरी हक। और वहां मालूम है कि बाजार सजा है, नए नए दुकानदार आए हैं, मुमकिन है वहले अव्वल में सामान सस्ता मिले, अच्छी चीजें मिल जाएं। चलो तो जरा सी दुनिया और इतना मुतजलजल कर दे तो वहां जहां जानों की बाजी लगी हुई हो, जहां जानों का सौदा हो रहा हो, गुफ्तगू खत्म। अब आप 17 की रात को बद्र सुनेंगे, जाहिर है बद्र के बाद ओहद है, ओहद के बाद खंदक है, खंदक के बाद खैबर है, खैबर के बाद आखिरी लड़ाई तकरीबन 9 हिजरी हुनैन। वो यौम हुनैन इज़ा अजबतकुम कसरतकुम, हुनैन में खुद तुम अकड़ गए थे अपनी कसरत पर, इतने हजार आदमी तुम्हारे साथ थे, तुम खुद अकड़ गए थे। मगर उसके बाद जब एक मर्तबा कुफार ने हमला किया, कदम उखड़ गए। फिर जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी के, जाबिर हुनैन में कितने रह गए? का फिर 12। तो आपने देखा कि नमाज हो या जंग, नमाज हो या जंग, ये बड़ा मुकम्मल अदद है। और अली का आलम यह था कि कह कलमदार लश्कर को कत्ल करते जा रहे थे, रसूल की खिदमत में आ रहे थे और फिर इजाजत ले रहे थे, फिर हमला कर रहे थे। गुज़िश्ता साल मैंने यह हुनैन की जंग पढ़ी है, अब के मौका मिले तो शायद आखिरी तारीखों में उसको फिर पढ़ूं, ताकि आपका हाफिजा ताजा रहे। सिर्फ यह अर्ज करना है कि जिसको खुदा यकीन की दौलत दे, वो फौजों को लेकर नहीं लड़ता, वो अकेला धंसता है, अकेला लड़ता है, अकेला तबकात को उलट देता है, वो अकेला हुर बनता है, वो अकेला अब्बास बनता है, वो अकेला मुस्लिम ने औसदा बनता है, वो अकेला ज़ुहैर इब्ने क़ैन बदरी बनता है, वो अकेला हुसैन बनता है। इलाही व सय्यदी व मौलाया व रब्बी, खुदावंदा हमको कामिल ईमान, परवरदिगार ममलिकत की हिफाजत फरमा, मिल्लत को मुत्तहिद कर, पाकिस्तान के हुदूद की हिफाजत फौजें कर रही हैं, इनको अली की गुलामी की इज्जत हासिल हो, तौजील फरमा ज़रूर।